उत्तराखंड के कई इलाकों में भारी बारिश हुई है। प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने भी हालात की जानकारी ली है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से फोन पर बात की गई। केंद्र से हर संभव मदद का आश्वासन दिया गया है। तो तस्वीरों में आप देखिए किस तरीके से बादल फटने की घटना पेश आई है। मुख्यमंत्री खुद मौके पर पहुंचे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने भी हालात की जानकारी ली है। मुख्यमंत्री से फोन पर हालातों को लेकर के बातचीत की और केंद्र से हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया गया है।